बुड्ढी देख, मेरे धनिया तोड़ने के जुगाड़ मस्त है। उठे मुकम और हाथ देता चला। अरे ये कागज कहाँ से आया है? लगता है ये राजू का मैसेज है। अरे ये तो राजू का ही मैसेज है। अंकल आओ पार्टी करते हैं। अरे ये बुढ़ा हंस क्यों रहा है? जरूर कुछ गड़बड़ है। बुढ़ी रुको, मैं पानी पी के आ रहा हूँ। बुड्ढे रुक, मेरे लिए पहले चिकन बना के ला। चलो ठीक है, पहले तुम्हारे लिए चिकन ही बना देता हूँ। यही मौका है, जल्दी से दारू पीने निकल लेता हूँ। अरे इतनी देर हो गई, अभी ये बुड्ढा आया क्यों नहीं? चलो देखती हूँ। अरे ये बुड्ढा कहाँ गया? अरे ये बुड्ढा मुझे उल्लू बना के दारू पीने निकल गया। अरे वाह राजू बेटा, आज तो पीने में मजा आ गया।